अस्सलाम वालेकुम, हेलो, नमस्ते, मरहबा, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल RS ब्लॉग। सो कैसे ही पब्लिक, बहुत दिनों बाद मैं ब्लॉग कर रहा हूँ। सो कुछ रीज़न से ब्लॉगिंग नहीं कर रहा था। सो अभी इंशाल्लाह अभी से अपना ब्लॉग सब कंटिन्यूसली रेगुलर आएंगे। सो आज के ब्लॉग में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं HJC का मोबाइल चार्जर जो अपने बाइक में लगता है, जो मैंने पिक्सॉप बैंडेड और स्पिट शॉप से लिया हूँ। सो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं क्या क्वालिटी है, क्या कंटेंट्स है बॉक्स में। बाय द वे बहुत ही एक्साइटिंग प्राइस में मिला है, मैं बताता हूँ आपको आगे। वीडियो में कंटिन्यू रहिए। चलिए चलिए देखते हैं बॉक्स में क्या कंटेंट है। ये रहा मेरा नाम, अर्न रिस्पेक्ट, राइडर प्रोटेक्टेड, अर्न रिस्पेक्ट, स्पाइडर्स पेट शॉप। लेट्स डू अनबॉक्सिंग, देखते हैं क्या है बॉक्स कंटेंट में। बहुत ही बढ़िया पैकिंग की है इन्होंने, खुल रहा नहीं है। फाइनली बॉक्स ओपन हो गया है। बॉक्स को रखे साइड में। ये कुछ स्टिकर्स बाइड स्पिच शॉप का। इसको साइड में रखते हैं। जैसे कि मैं बता रहा था, मुझे बहुत ही अच्छी डील में मिला है। ये बिल है, मैं आपको बताता हूँ क्या प्राइस में आया मुझे ये। हाँ, बस ये है कि ये दिवाली ऑफर में था। माइट भी अभी आपको ये ऑफर मिले ना मिले। 119 ऑनलाइन सेल। और चलिए ये बिल हो गया। अब देखते हैं अपना असली कंटेंट। काफ़ी अच्छी पैकिंग है। खुला क्या हाथ से? बहुत हज़ारों करोड़ों सालों के बाद हमने फाइनली इसको पैकिंग में खोल लिया है। ये ऐसा कुछ दिखता है। HJC का लिव HJC ऑन ऑफ बटन, USB प्लग, 2 टाइप ऑफ इंस्टॉलेशन, मोबाइल USB चार्जर। चलिए देखते हैं अंदर क्या है। ये कुछ माउंट्स है। ये हैंडल बार के लिए है, ये हैंडल बार पे माउंट होएगा। सॉरी, ये साइड माउंटिंग के लिए है। और ये चार्जर के ऊपर आएगा, साथ में कुछ स्क्रूज है। दैट्स इट, बस हमें बॉक्स में इतना ही मिलता है। उसके बाद ये हमारा चार्जर है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। वायर भी काफ़ी लंबी है। ऊपर कवर है इसके, इसे शायद इस तरह से लगेगा। हाँ, इस तरह से ये कवर बैठ जाएगा। ये है फाइनल चार्जर, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। बनी रहिए वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी इंस्टॉलेशन बताएंगे। जब तक के लिए बने रहिए।